ब्रो सोच के देखो, एक ब्लैक होल जो साउंड प्रोड्यूस करता है और वो भी ऐसा साउंड जो पूरा स्पेस हिला दे। साइंटिस्ट्स ने एक ब्लैक होल डिटेक्ट किया जिसका साउंड इतना डीप है कि ह्यूमन ईयर्स कभी डायरेक्टली सुन ही नहीं सकते। ये फेमस ब्लैक होल पर्सियस क्लस्टर के बीच में है और इसका साउंड वेव फ्रीक्वेंसी है बी फ्लैट नोट, लेकिन 57 ऑक्टेव्स लोअर देन व्हाट वी कैन हियर। मतलब अगर ये साउंड नॉर्मल स्पीड में प्ले करो तो पूरी गैलेक्सी एक जाइंट सब वूफर जैसी लगने लगेगी। ये लिटरली यूनिवर्स का डीपेस्ट बेस नोट है। नासा ने गैस क्लाउड्स में फैल रही प्रेशर वेव्स को स्टडी किया और उन्हें एम्पलीफाई करके पता चला ये ब्लैक होल मिलियंस ऑफ ईयर्स से एक कॉस्मिक बेस साउंड क्रिएट कर रहा है। और ब्रो अगर ऐसे क्रेजी स्पेस फैक्ट्स तुझे पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ ट्रूथ ऑलवेज को सब्सक्राइब कर देना और इंस्टाग्राम पर @inf.nerds को फॉलो कर लेना। डेली स्पेस फैक्ट्स बिल्कुल मिस नहीं होंगे। सो याद रख, यूनिवर्स बिल्कुल साइलेंट नहीं है। कहीं ना कहीं एक ब्लैक होल हमेशा बजा रहा होता है अपना कॉस्मिक बेस ड्रॉप।